أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين یہ مسئلہ جو بہت زیادہ پیش آنے والا مسئلہ ہے اور لوگ اس بارے میں کثرت سے سوال بھی کرتے ہیں اور مساجد میں بھی یہ منظر بہت زیادہ دکھائی دیا جاتا ہے کہ کرسی ٹیبل پہ نماز پڑھنا. اس سلسلے میں تھوڑی سی وضاحت جو بعض مومنین نے درخواست کی تھی کہ اس کی وضاحت کر دوں میں کہ جو نارمل نماز ہے اسٹینڈنگ پوزیشن کھڑی ہوئی حالت میں انسان تکبیرۃ الاحرام پڑھے الحمد پڑھے سورہ پڑھے نارمل رکوع کرے پہلا سجدہ پھر اس کے بعد انسان سجدے کے درمیان بیٹھے اس کے بعد دوسرا سجدہ اس کے بعد بیٹھے اور اس کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو اور دوسری رکعت کو بھی اسی طرح انجام دے اور تشہد اور سلام انسان سٹنگ پوزیشن میں پڑھتا ہے. یہ تو ایک نارمل نماز ہے, ہر انسان کے لیے واجب ہے کہ نماز حالت اختیاری میں انسان اسی طرح نماز پڑھے. اب تھکاوٹ ہو رہی ہے, بدن ٹوٹ رہا ہے, ہمت نہیں ہو رہی ہے, مختصر اور تھوڑی بہت تھکاوٹ کی وجہ سے جائز نہیں ہے کہ انسان بیٹھ کر نماز پڑھے. صرف اور صرف دو صورت کہ انسان یہ جو طریقہ بیان کیا اس طریقے سے ایگزام اور استثناء کے لیے دو صورت ہے. ایک دفعہ انسان کے لیے ناقابل برداشت زحمت ہو, جو عام طور پر قابل برداشت نہ ہو, جس کو فقہی اصطلاح میں حرج کہتے ہیں, یا دوسرا استثناء دوسرا ایکسیپشن وہ یہ کہ جب انسان کے لیے ایک بڑا نقصان اور ضرر ہارمفل ہے, نقصان ہے ضرر ہے انسان کے لیے نارمل نماز پڑھنا, چاہے اس بارے میں خوف اور ڈر ہی کیوں نہ ہو, تو یہاں پر انسان کو استثناء اور ایکسیپشن حاصل ہو جاتی ہے. اب بہت زیادہ اب میں بیٹھ کر نماز پڑھنے کے بارے میں نہیں بیان کر رہا ہوں, یہ تو میں نے ایک ضمنی مسئلہ بیان کیا. اب بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ ڈاکٹر نے ہمیں نیچے بیٹھ کر نماز پڑھنے کو منع کیا ہے, تو اس صورت میں قانون یہی ہے کہ یا تو انسان کے گھٹنوں میں بہت شدید درد ہے کہ جو ناقابل برداشت زحمت ہے عام طور پر, یعنی حرج کا سبب ہے, یا یہ کہ نقصان اور ضرر کا ڈر اور خوف ہے, اس میں یقین ہونا ضروری نہیں ہے, ڈر اور خوف ہے کہ نقصان ہو جائے گا. مثلا ڈاکٹر نے کہا کہ اگر آپ نے نارمل نماز پڑھی تو ابھی تو آپ کے گھٹنوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن آپ کے گھٹنوں کو مسئلہ ہو سکتا ہے اگر آپ نے نارمل نماز پڑھی تو آپ کے گھٹنے مزید خراب ہو سکتے ہیں, تو یہ کہلائے گا نقصان, اور نقصان بھی بڑا نقصان, کہ بڑا نقصان ہے ظاہر ہے, انسان کے نی پرابلمز گھٹنوں کے پرابلمز ہوتے ہیں. تو اس صورت میں انسان کے لیے
इन दो सूरतों में से कोई एक सूरत भी अगर हासिल हो जाए तो जायज़ है कि इंसान स्टैंडिंग पोजीशन में नमाज पढ़े। अच्छा, इस सूरत में ऐसा नहीं कि अल्हम्दुलिल्लाह सूरह में कुर्सी पे बैठकर पढ़ लूँ, नहीं, खड़े होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वाजिब है खड़े रहकर नमाज पढ़ना। अब किस तरह नमाज पढ़ना है, बस यही मुझे इख्तिसार के साथ बयान करना है। तकबीरतुल अहराम स्टैंडिंग पोजीशन में, खड़ी हुई हालत में जब इंसान खड़ा हुआ हो तो अल्लाहु अकबर पढ़े, अल्हम्द पढ़े, दूसरा सूरह पढ़ा, नॉर्मल रुकू किया क्योंकि रुकू में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद अब चूंकि नीचे बैठकर सजदा करना पॉसिबल नहीं है, नीचे बैठकर सजदा करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि घुटने का प्रॉब्लम है, हम नीचे बैठेंगे हमारे घुटने आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो रहे हैं, डॉक्टर ने मना किया वगैरह वगैरह, जिसकी तफसील बयान की। तो इस सूरत में अल्हम्द सूरा और रुकू, तकबीरतुल अहराम, अल्हम्द सूरा और रुकू, ये तो नॉर्मल हालत में हमने पढ़ा। अब नॉर्मल हम सजदा नहीं कर सकते हैं, यानी नीचे ही नहीं बैठ सकते हैं, तो इस सूरत में सजदा इशारे से करना है, सजदा इशारे से करना है। अब इशारे से सजदा किस तरह होगा, जायज़ है कि इंसान स्टैंडिंग पोजीशन में ही, यानी उसी कयाम की हालत में जब इंसान खड़ा हुआ है, उसी खड़े हुए हालत में ही इंसान मसलन रुकू कर लिया, अब मैं स्टैंडिंग पोजीशन पे हूँ, सजदे की नियत से सर झुकाया और पेशानी पर मैंने सजदगा रख दिया, ये सुभान रब्बिल आला व बिहम्दे, और सजदे से उठने की नियत से सर ऊपर कर दिया, तो ये आपका सजदा हो गया, पहला सजदा। अल्लाहु अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, अल्लाहु अकबर, और फिर दोबारा से पेशानी पे सजदा सजदगा रखा और सर को झुका दिया, ये सर को झुका दिया, सर को जो झुकाया है वो सजदे की नियत से, सुभान रब्बिल आला व बिहम्दे, उसके बाद सर को उठाया, तो ये दो सजदे हो गए, ये दो सजदे हो गए। अगरचे आगे खुई और आगे सीस्तानी फरमाते कि ये सजदगा रखना ये ज़रूरी नहीं है, एहतियात मुस्तहब है, एहतियात मुस्तहब है, यानी अगर कोई सजदगा ना भी रखे और फकत इशारे इशारा कर दे तो उसका सजदा हो जाएगा। बस आपने मुलाहिज़ा फरमाया, एक सजदा अल्लाह अकबर अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, फिर दूसरा सजदा, और दोनों दफ़ा आपने पेशानी पे सजदगा भी रख लिए, वो भी आपके नमाज मुकम्मल यानि एक रकत हो गई। अब चाहे आप खड़ी हुई स्टैंडिंग पोजिशन में हो, क़याम की हालत में हो, चाहे आप ज़्यादा देर नहीं खड़े रह सकते, आप कुर्सी पर बैठ कर ये कर लें, कुर्सी पे बैठ कर ये कर लें, ये भी सही है। और तीसरा तरीका जो बहुत ज़्यादा मसाजिद वगैरह में राइज है कि मसलन आपने टेबल के ऊपर सजदगा रखी हुई है और उस टेबल के ऊपर आपने अपनी पेशानी को रख दिया, टेबल के ऊपर बैठे बैठे, यानी कुर्सी पर आप बैठे हुए हैं और टेबल पर बैठकर आपने, कुर्सी पर बैठकर टेबल पर सजदा किया आपने, तो पेशानी को आपने रख दिया सजदगा के ऊपर, क्योंकि आपकी नीयत इशारा है, ये इशारे में ही सब शामिल है, क्योंकि आगे खोई का कुर्सी टेबल के ऊपर ख़ास कोई फतवा मौजूद नहीं है, लिहाजा आगे खोई का मुकल्लिद वो आगे सीस्तानी की तरफ इस मसले में रुजू कर सकता है और कुर्सी टेबल भी इशारा ही कहलाएगा, वरना आगे खोई ने जो बयान किया है वो क्या है कि इशारा करे, अब इशारे में क्या है, ये इशारा है, लेकिन आगे सीस्तानी कहते हैं कुर्सी टेबल भी इशारा है और आगे खोई का फतवा यहाँ पर कोई ऐसा मौजूद नहीं, लिहाजा आगे सीस्तानी का आगे खोई का मुकल्लिद भी इसमें आगे सीस्तानी की तरफ रुजू कर ले और कुर्सी टेबल पर भी इशारे की नीयत से सजदा कर लें तो ये सजदा काउंट हो जाएगा। इस सूरत में हाथों की हथेली को रखना वाजिब नहीं है, घुटने कहाँ रखेगा, नीचे तो नहीं रख सकता है, अंगूठे को ज़मीन पर रखना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो वाजिब है वो है इशारा, ये हो गया इशारा। अब इशारा स्टैंडिंग पोजीशन में हो, सिटिंग पोजीशन में हो,
खड़े हुए हालत में हो, बैठी हुई हालत में हो, या टेबल पे कर दें, ये सब इशारे में आ जाएगा। और पेशानी को आप, यानी सर को आपको झुकाना है, अब टेबल पे भी रखेंगे तो भी ये इशारे में शामिल हो जाएगा। तो ये चार रकत, दो रकत इस तरह नमाज़ पढ़ें, लेकिन इस बात का ख्याल रखा जाए कि तशहुद और सलाम आपको सिटिंग पोजीशन में ही पढ़ना है। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप ज़मीन पर बैठें, बल्कि आप कुर्सी पर बैठें, कुर्सी पर आपको बैठकर तशहुद और सलाम पढ़ना होगा। अब बाज़ लोग जाते हैं ज़्यारतों पर जाते हैं, अब नमाज़ पढ़ना तो बहुत आसान हो गया, लेकिन बैठने के लिए उनके पास ज़रूरी है कि कोई फोल्डेबल चेयर होनी चाहिए, जिस चेयर पर बैठकर वो तशहुद और सलाम पढ़े, ये ज़रूरी है। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।